وفي السماء رزقكم وما توعدون. رزق تو تمہارا آسمانوں کے اوپر ہے اور میرے پاس ہے. الہ العالمین, میں کہاں اور تو کہاں, زمین کہاں آسمان کہاں, مالک کائنات میری رسائی تیرے تک کیسے ہوگی؟ فرمایا تیرے گھر میں مصلی کا جی. فرمایا میرا بندہ مصلی پر بیٹھ جا, دو سجدے کر کے دکھا دے. جس طرح الماری کھولنے کے لیے چابی ہوتی ہے, میرے رزق کے دروازوں کو کھولنے کے لیے سجدے میں سبحان ربی العالی کہنا ہوتا ہے. جتنا سجدے کی گہرائی میں ڈوبتا جائے گا, اتنا میرے رزق کا دروازہ تیرے پہ کھلتا جائے گا. اور سنو, اس وقت میرے پیارو دو عالمی مسئلوں میں عالمی نبی کی عالمی امت, سب سے بڑی امت, سب سے بڑے نبی اور سب سے بڑے دو مسئلوں میں پریشان ہے. زمین نے بیچ کے دیکھ لی, مسئلہ حل نہ ہوا. مکان دکان بیچ کے دیکھ لیا, مسئلہ حل نہ ہوا. یاروں سے ادھار لے کے دیکھ لیا, مسئلہ حل نہ ہوا. ماں کی چوڑیاں بیچ دی, مسئلہ حل نہ ہوا. سسرال کی طرف سے جو بیوی کو زیور چڑھا تھا سارا داؤ پہ لگایا, مسئلہ حل نہ ہوا. شریفوں سے شراکت کی, شریفوں سے کاروبار کیا, مسئلہ حل نہ ہوا. دو عالمی مسئلے بڑے, ایک رزق کا مسئلہ, ایک امن کا مسئلہ. میرے عزیزوں, سیکیورٹی ہمارے پاس ہے, فوجیں ہمارے پاس ہیں, شکاری جانور ہمارے پاس ہیں, حفاظتی تدابیر ہمارے پاس ہیں, خاردار کرنٹ لگنے والی تارے ہمارے پاس ہیں, لیکن پھر بھی میرا مال محفوظ نہیں. اللہ فرماتے عبدالحنان تو نے زاہد محمود صاحب کی دعوت پہ جانا ہے, ملک تنویر صاحب کی دعوت پہ جانا ہے, عبدالباسط صاحب کی حفظ قرآن کے موقع پر جانا ہے. جا میرے بندے, میری بندیاں وہاں آئی ہوں گی, کیا یاد کریں گے؟ ان دو پریشانیوں سے نکلنے کا حل میرے بندوں کو بتا دے. ذمہ داری میری, اگر پریشانی تمہارے دروازے پر آ جائے, اگر ذمہ داری میری, اگر رزق کی تنگی تمہارے پر دروازے پر آ جائے, ذمہ داری میری, کوئی چور اچکا تمہارے دروازے پر آ جائے, مجھے رب رب کہنا چھوڑ دینا, الہی بتا میں کیا کروں. فرمایا سورہ قریش میرے بندوں کو پڑھ کے سنا دے. فلیعبدوا رب ھذا البیت, جو تُنے سالے ثواب کے لیے اپنی ماں اپنے باپ کے لیے سیمٹ کی بوریاں دے دے کے یہ میرا گھر بنایا, میرے بندوں سے کہہ دے اس گھر والے کی عبادت تم کرنا شروع کر دو, تمہارے اجڑے ہوئے دسترخوان کو تمہارا اللہ آباد کر دے گا. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف. اے میرا بندہ, میں جب اذان کے نغمے تیرے کانوں تک پہنچاؤں, جب میں اذان کی صدائیں تیرے تک پہنچاؤں, اے میرا بندہ جب میں بلاؤں اذانیں دے دے کے تو انکار نہ کرنا, رہی تیری باری. میں اذان کی آواز اور پیغام دے کے تجھے بلاؤں انکار نہ کرنا, اے بندے تو آنکھوں کے اشارے سے بلائے گا, تیرا رب آنے میں انکار نہیں کرے گا. جب میں بلاؤں تجھے پاک ماحول میں بلاؤں گا, گرمی میں ٹھنڈے پانی کا, سردی میں گرم پانی کا, کلینوں کا انتظام ہوگا, ہیٹر کا انتظام ہوگا, اے سی کی ٹھنڈی ہواؤں کا انتظام ہوگا, فرشتوں کے ماحول کا انتظام ہوگا, تیری سہولتوں کا انتظام ہوگا. اے میرا بندہ, جب ایسے پاک با برکت گھر میں جب میں تجھے بلاؤں انکار نہ کیا کر, تو مجھے اللہ اکبر پہاڑوں پہ بلائے گا نہ انکار نہیں کروں گا, ہسپتالوں پہ بلائے گا انکار نہیں کروں گا. اے میرا بندہ, تو مکان میں کچے پکے میں بلائے گا میں انکار نہیں کروں گا, تو چھاپڑی دکھا کے بلائے گا انکار نہیں کروں گا, تو ریڑی لگا کے بلائے گا میں انکار نہیں کروں گا. اگر بندے تجھے میرے وعدے پر بھروسہ, تو آج اجتماع کے اندر وعدہ کر لے, تو میرے گھر میں آنا چھوڑنا, میں قیامت کی صبح تک تجھے کبھی پریشان نہیں کروں گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے بھائی بندوں کے ساتھ. ما یبدل القول, اللہ کا وعدہ تبدیل نہیں, اللہ کا وعدہ جھوٹ نہیں ہو سکتا. اللہ بھی سچا, جبرائیل علیہ السلام سچے, جس نبی پر قرآن آیا قرآن بھی سچا, آمنہ کا لال بھی سچا. میرے عزیزو, کتنی بڑی امت کو پیغام دے دیا گیا, کتنا بڑا امت سے وعدہ کر لیا گیا, کتنا بڑا اپنے بندوں سے وعدہ کر لیا. اللہ اکبر, نماز کے سجدے پہ اللہ جل شان نے کیا کیا پریشانیوں سے نجات دینے کا وعدہ کر لیا ہے.
अब बंदा नमाज पढ़ेगा, सना में अल्लाह का नाम है, अल्लाहु अकबर में अल्लाह की तारीफ है, सूरह फातिहा में अल्लाह की तारीफ है, अल्लाह अकबर। आज अब्दुल बासित की खुशी के मौका पर आने वालों, अगर अब्दुल हन्नान मलिक तनवीर साहब की दावत पर कोई उजर पेश कर देता, और है भी मेरी शुगर बड़ी अप है, मेरे में हिम्मत ही नहीं, अगर मैं कहता मैं सुबह 6 बजे घर पहुंचा, मेरे अंदर आने की हिम्मत नहीं है, मैंने पिंडी सफर करना, तो यकीन जानो ना मार सकता था, ना धाड़ सकता था, ना पर्चा दे सकता था, लेकिन आइंदा के लिए एहतियात करता। यार उसकी जुबान का एतबार कोई नहीं, वादा खिलाफ है। जब एक बंदा अपने प्रोग्राम में मदऊ करे, आने वाला उजर के बावजूद ना आए, बुलाने वाला के वादा खिलाफ है, तो मेरे अजीजो इतनी बड़ी जन्नत के लिए अल्लाह से रोजाना कितनी वादे खिलाफियाँ हो रही हैं, कब्र के अजाब से बचने के लिए, सही मौत मरने के लिए अल्लाह से कितनी वादा खिलाफियाँ हो रही हैं। इलाहुल आलमीन, मेरा नाम तो अब्दुल हन्नान है, इसका नाम तो मोहम्मद जुबैर है, इसका नाम तो मलिक तनवीर है, कोई अनवर बैठा, कोई कश्मीरी बैठा, कोई लोच बैठा, कोई सिंधी बैठा, कोई सैयदजादा बैठा, अल्लाह हमने तो वादा खिलाफ ना किया। अल्लाह फरमाते पर्दे में रहने दे, अपने भेद ना खुलवा, वरना दुनिया तुझे वादा खिलाफ कहने लग जाएगी। इलाहुल आलमीन, क्या वादा फरमा, इशा की नमाज पढ़ता है का जी जी, इशा में वितर पढ़ता है का जी जी, तीसरी रकात में सूरत फातिहा के बाद और कलामुल्ला पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर कह के दुआ पढ़ता है जी जी। अब्दुल हन्नान जरा दुआ सुनाइयो, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका का वनुमिनु बिका वनतवक्कलु अलैका वनुस्नी अलैकल खैर वनशकुरुका वला नकफुरुका वनखलाउ वनतरुकु मन यफजुरु। अभी तो यहाँ खड़ा होकर कह रहा था अल्लाह तेरे पर ईमान लाया, तेरी मैं इबादत करूँगा, अल्लाह तेरी ना शुक्री नहीं करूँगा, तेरी नेमतों का शुक्र गुजार करूँगा, तेरे से मांगूंगा, मसारे मसले हल तू करेगा। ओए बेशरम, मेरे घर के अंदर वादे क्या करके जा रहा है, और बाजार के अंदर खड़ा होकर मेरा क्या गिला कर रहा है। अल्लाह अकबर, दुनिया तुझे सादी कमील कहे, अल्लाह के खातों में तो वादा खिलाफ बन रहा है। ये तो रोजाना वादा था, अभी तो मेरे से मांग के गया था, इय्याका नअबुदु इकरार करके गया था, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अभी तो मेरे से झोलियां फैला फैला के 500 नमाजी इमाम के पीछे कह के गए थे इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, ये सीधा रास्ता जो तेरे घर के अंदर, ये सीधा रास्ता जो तेरी मार्केट के अंदर, ये सीधा रास्ता जो तेरे कारोबार के अंदर। अल्लाह अकबर, जो जुबान का फिर जाए, जो अल्लाह अकबर वादा कुछ और करे, करके दिखाए, जिस तरह खाते में उसका म्यार नहीं रहता, ऐसे झूठे आदमी का अल्लाह के दरबार में भी कोई म्यार नहीं रहता है। बंदा झूठ बोले कहते इसके साथ कमेटी ना डालना, बंदा झूठ बोले कहते इसके इसकी बात का एतबार ना करना, तहकीक करो ये ऐसे हाई फाई मारता है। मेरे अजीजो, तुम तो कहते हो बात का एतबार ना करना, पता अल्लाह क्या कहता है, अला लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, जो कारोबार में, मकान में, बीवी में, बच्चों में, अपनों में, पराए में झूठ बोलता है, अल्लाह फरमाते है तुम उससे बात करना नहीं चाहते, अल्लाह जल्ला शानु उस पर लानत बरसा रहा है। ईमानदारी से बताओ, क्या आपके मेरे नबी, सोने नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया था कि मोमिन सब कुछ कर सकता है, लेकिन मेरा कलमा पढ़ने वाला झूठ नहीं बोल सकता है। किसके तमाद को ठेस पहुंचा रहे भाई? फरमाया मोमिन से गलती हो सकती है, लेकिन मोमिन मोमिन को धोखा नहीं दे सकता है। मार्केटिंग करने वाले बैठे हो, मुझे अल्लाह ने हर मौजू पर सीरत के, शान साहबा के हर मौजू पर मुझे अल्लाह ने बोलने का मलका अता फरमाया, लेकिन मेरे प्यारो इतना बड़ा लाखों रुपए का भाई जायद ने, और इनके बरादरान शाहिद और तमाम बरादरान अहले खाना ने, इनकी माओ ने दुआएं कर करके इतना बड़ा प्रोग्राम सजाया, कम से कम इनका खाना तो मलाल करके जाए। यकीन जानो सारे मार्केटिंग करने वाले बैठे हो, कोई जिम्मेदारा करता है, कोई नौकरी करता है, कोई कारोबार करता है, तुम अल्लाह की कसम उठा के बतलाओ, चेहरा कुछ और दिखा रहे हो, लेकिन मार्केट का कारोबार कुछ और दिखा रहे हो। मैं हल्दी बेचता हूँ, मैं मिर्चे बेचता हूँ, मैं गोश्त बेचता हूँ, मैं दालें बेचता हूँ, मैं रूह अफ़ज़ा की बोतलें बेचता हूँ, मैं मेरे अजीज़ो कोला पेप्सी कोला बेचता हूँ, ये तो सारे के सारे आप माशाल्लाह डिस्ट्रीब्यूटर हो, ये तो सारे के सारे अल्लाह हयाती हो, बरकत अता फरमाए, सारे होल सेलर कारोबार हो, फिर बताओ तो सही
हुजूर की बात सच्ची या मेरा कारोबार सच्चा, दो नंबर चीज को वन नंबर वन बना के उसी रेट के ऊपर मेरे अजीजो बेच रहे हो। कहते तो की करिए खर्चे पूरे नहीं होते। अल्लाह फरमाता है तू खर्चा पूरा करने की सोच रहे है, मैं तेरे लिए कब्र के अंदर आराम करने के लिए तेरी फिक्र में हूं कि कैसे मेरे बंदे को कब्र के अंदर आराम आ जाए। खबरदार खबरदार, ये कब्र की जिंदगी है, ना पैसा चलता है, ना माल चलता है, ना दौलत चलती है। जितने मर्जी काफूर की धुनिया दे के आ जा, जितने मर्जी अरके गुलाब के छिड़काव करके आ जा, जितनी मर्जी अरबियन खुशबुएं लगा के आ जा, मेरे फरिश्तों का इससे तल्लुक ही कोई नहीं, आसमान वाली मखलूक का इससे वास्ता ही कोई नहीं। ना हमने तेरा कफन देखना है, ना जनाजे की अक्सरियत देखनी है, ना कलमा शहादत शहादत कहने वाले देखने हैं। हमने तो तेरा मुंह सूंघ के देखना है, हमने तो तेरे जबड़े फाड़ के देखने हैं। अल्लाह अकबर, तू कफन में खुशबू लेके आया के मुंह में अमलों की खुशबू लेके आया। मैंने कहा अल्लाह किस चीज की बदबू आती है? अल्लाह फरमाते बहनों का हक खा के आया मुंह बदबूदार है, बेटियों का हक खा के आया मुंह बदबूदार है, बाप को जलील करके आया मुंह बदबूदार है, बीवी के बां के सामने बीवी को और बीवी के सामने माँ का सर झुका के आया बदबूदार है, पड़ोसियों से बदतमीजी करके आया, बड़े भाई से बदकलामी करके आया, सास ससुर को बरादरी में बदतमीजी के साथ बोल के आया, इतनी बदबू आ रही है, इतनी बदबू आ रही है, इसके जिस्म को आसमान का कोई फरिश्ता हाथ लगाकर ऊपर ले जाने को तैयार नहीं। जब फरिश्तों ने मुझे देखा, मैंने कहा ठीक है, इसे जन्नत के वीआईपी लॉन्च में नहीं लेके आना, बल्कि जहन्नम के जेल खाने सिज्जीन के अंदर फेंक के आ जाओ, और दुनिया वालों को बता दो तुम्हारे सामने कब्र के गड्ढे में जा रहा है हकीकत के अंदर जहन्नम के जेल खाने के अंदर जा रहा है। किसके लिए बुजुर्गो? चिट्टी दाढ़ी कर ली, बच्चों दे ले, बच्चों दे ले। शादी कराने के लिए दो महीने के लिए आया, चार बच्चे मेरे अजीजो, आ रहा है जा रहा है आ रहा है जा रहा है, इस कमाई का क्या करना? खिलौने से खेल ना सका, इस कमाई का क्या करना? अपनी जवान बीवी के साथ अल्लाह अकबर जिंदगी ना गुजार सका। हाँ जी हाँ, अरे पैणा का हक मेरे ते होते, बहनों का तेरे पे, तेरी बीवी का हक तेरे ऊपर कोई नहीं। माँ दहाक के मौली साहब, मैं नियत की थी इंशाल्लाह मैं बाहर से वापस आ जाऊंगा, बस एक मरतबा अम्मा अब्बा को उमरा करा दूं, अम्मा अब्बा को हज करा दूं। ये जिसे कुरान की आयतों में लाल जोड़े में जिसे रुखसत करके ब्याह के लाए, इसका भी तेरे पे कोई हक है? नहीं नहीं नहीं, तेरे माशरे में तो ये पैर का जूता समझा जाता है, अल्लाह के खातों में ये नबियों की माँ दिखाई दी जाती है, अल्लाह के खातों में नबियों को झूला देने वाली दी जाती है। खुदा पाक की कसम, अल्लाह अकबर, शादी हो जाए चार बच्चे हो जाए, जब अल्लाह चार पैसे हाथ में दे दे तो माँ बाप को इग्नोर ना करना, माँ बाप को अपने कमरे के अंदर बिठाना, माँ बाप को देखकर अपनी तबियत पे बोझ ना डालना। अब्बू जी देखना मेरा दिल का बर लग जाता है, मैं अम्मी को देखता हूँ परेशान हो जाता है, मौली साहब हर वक्त अम्मी बोलने दे से बोलने दे, जब तू माँ के पगूड़े में बोला करता था इसने कभी तुझे मना किया? ये तो तेरे बोलने पर तड़प जाया करती थी, तेरे बोलने पर सीना खोल के बैठ जाया करती थी, तेरे बोलने में सारी रात को ठंडे पानी के अंदर हाथ धो दिया करती थी, तेरे बोलने पर सारी रात तुझे कमरे में घुमाया करती थी, तेरे बोलने पर तेरे रोने पर ये रोने लग जाया करती थी, तेरे हंसने पर ये हंसने लग जाया करती थी। आज बदमाशा बेशर्मा, इसकी खांसी तुझे अच्छी नहीं लग रही, आज इसका रोना कुर्राना अच्छा नहीं लग रहा, तुझे तेरे बकाल में, तुझे तेरे डेरे में, तुझे तेरी हवेली में अच्छे ना लगे ना लगे, अल्लाह को नमाज की हालत में इतने अच्छे लग रहे हैं। फरमाया रब खबरदार, तुझे कमरे में अच्छे नहीं लगते, मुझे नमाज की हालत में अच्छे लगते हैं। जब तक माँ बाप के लिए नमाज में दुआ नहीं करेगा, मैं अल्लाह तुझे सलाम फेरने की भी इजाजत नहीं दूंगा। जो मर्जी गुनाह कर किया, तेरे गुनाहों से मेरी रहमत बड़ी है। ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, लेकिन दो कामों पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, न मैंने तेरी सुननी कोई नहीं, तेरी तरफ रहमत की निगाह से मैंने देखना ही कोई नहीं, मैंने किसी की सिफारिश भी कबूल ही कोई नहीं करनी। अल्लाह वो दो काम कौन से? फरमाया वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, खबरदार
कोई भी गुनाह करे कर लेना, मेरे साथ मेरा शरीक लाके ना खड़ा करना, ना कोई पड़ा हुआ ना खड़ा हुआ, ना लकड़ी का ना लोहे का, ना बंदों में से ना जानवरों में से ना फरिश्तों में से ना इंसानों में से, खबरदार खबरदार। मक्के के काफिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, या रसूल अल्लाह हम आपको अल्लाह का नबी भी मानेंगे, खत्म नबूवत का ताज वाला भी मानेंगे, हम आपको सब मानेंगे, आप एक हमारी मान लें, ये जो हमारा बुत बड़ा नजर आता है इसमें एक मर्द आके यूं करके फेरा ही मार जाया करो, आप आके खड़े होके सेल्फी बना लो, हम सारा साल तेरे रब की 5 नमाजें पढ़ेंगे, तेरे अल्लाह की इबादत करेंगे, आप बस आके खड़े हो जाया करो, हाथ भी ना लगाया करो, हल्का सा टच दे दिया करो। अब मेरे अजीजों फायदा तो अल्लाह के दिल का था, सारा मक्के का काफिर मदीने का काफिर हुजूर के कदमों में बैठ जाता, अगर दिल में बात आने से पहले खुदा का कुरान जिब्राइल अलैहिस्सलाम लेके आ गए, वलाकद उहिया इलैका व इलल लजीना मिन क़ब्लिक लइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुका वलतकूनन्ना मिनल खासिरीन। मेरे हबीब सोच समझ कर इनके बुतबाड़े में कदम रखना, मेरा नबी सोच समझ कर इनकी बातों पर कान धरना, मेरा नबी सोच समझ कर इनकी बातों इनके मशूरे को मानना, अगर आप इस बिना पर कि ये लोग हिदायत पा जाए तो इन्ना कला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, तेरा काम सदा लगा देना, बाकी जिसके दिल के अंदर ईमान की दौलत डालना वो हमारा इख्तियार है। वलाकद उहिया इलैका व इलल लजीना मिन क़ब्लिक, ओ मेरा महबूबा तेरे से पहले भी तो नबियों पर वही आई थी। अल्लाह अकबर, अगर आप इनकी मंशा के मुताबिक बात मान जाए, जो हमने यतीम तेरे सर पर नबुवत का ताज रखा वो आपको हमें वापिस करना पड़ेगा, इस चीज पे कोई कंप्रोमाइज नहीं। ला इलाहा, नहीं नहीं जरा जो ला इलाहा, मेरे अजीज ये जुबान पर हो, ये दिल में उतर जाए, ये अंग अंग में रंग रंग में उतर जाए। वकदा रब्बुका ला ताबुदू इल्ला इया, कोई कंप्रोमाइज नहीं। व बिल वालिदैन एहसाना, अल्लाह अकबर, बीवी बीवी हक पर हो और अम्मा बूढ़ी को कोई काम करके याद ही ना रहता हो, बुढ़ापे के इस इंतहा को माँ बाप पहुंच जाए, अब्बू जी तुसी कीता, नहीं पुत्र अल्लाह जी कसम मैं नहीं कीता, हालांकि बाप ने किया, उसे याद ही कोई नहीं रहा। अल्लाह फरमाते हैं इसकी कसमों का मैं खुदा यकीन करता हूँ, तुझे भी यकीन करना पड़ेगा, ये मिसल बच्चों की मानी दें, तुझे क्यों समझ नहीं आती, तेरी पोटियां धो धो कर, तेरे पेपर तब्दील कर कर कर, तेरी फीसें भर भर कर, तेरे सेमेस्टरों पर लाखों रुपया खर्च कर कर, इनका कख ना बचा, ना जान बची ना इनका दिमाग बचा, खबरदार बीवी के सामने डिग्रेड ना करना, इग्नोर ना करना, इनका सर ना झुकाना, अल्लाह मैं क्या करूँ। फरमाया बीवी हक पर हो और माँ गलती पर हो तो खबरदार माँ को यूं ना कहना माफी मांग, बल्कि बीवी का सर माँ के आगे झुका देना, कमरे में जाके बीवी से माफी मांग लेना, कहना अब्बा बूढ़ा है उसे पता ही कोई नहीं, तू माफ कर दे, तू तो पढ़ी लिखी है, तू तो ओपन यूनिवर्सिटी की पढ़ी हुई है, तू तो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों की पढ़ी है, तुझे पता नहीं बूढ़ा बूढ़ों का क्या हाल होता है, माफ कर दे, मैं अच्छा लगूंगा सफेद बालों वालों को, वो तेरे सामने झुकाऊंगा। अल्लाह फरमाते हैं वकील ना बनना, माँ का तरफदार बन जाना, अल्लाह अकबर, बीवी के आगे अपनी औलाद के आगे अपने माँ बाप का सर ना झुकाना। इलाहुल आलमीन मैं क्या करूं, कल मेरे पास साइकिल ना था, आज मेरे पास 50 लाख की गाड़ी आ गई, कल मेरे पास फेरी लगाने के पैसे ना थे, आज करोड़ों रुपए का बिजनेस हो गया, मैं अल्लाह कहाँ करूं, गरीबों को दूं, अल्लाह मिस्कीनों को दूं, फरमाया मना नहीं करता, या अल्लाह फुकरा को दूं, ए अल्लाह मदरसों में दूं, फरमाया मना नहीं करता, लेकिन सबसे पहले बता तेरे माँ बाप तेरे घर में है जी। अल्लाह फरमाया कुल मा अनफक्तुम मिन खैरिन फलिल वालिद والاقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل, ओ मेरा बंदा, अगर तेरे माँ बाप तेरे घर में फकीरों पर खर्च करने से पहले, मदरसों पे खर्च करने से पहले, पहले माँ बाप पे खर्च कर। जब तेरे आगे तेरी बीवी दोपहर का खाना लेके आए तो अपना खाना रख कर माँ के कमरे में जाके देखा कर, जो खाना मेरे आगे रखा हुआ वो मेरी माँ के आगे भी रखा हुआ के नहीं, जो मैं खा रहा हूँ वो मेरा बाप भी खा रहा है कि नहीं,
जो फूलों वाली चादर मेरी बीवी ने मेरे लिए बिछाई, मैं जाके कमरे में देखूं ये चादर मेरे बाप और मेरी माँ के बिस्तर पे बिछी हुई कि नहीं। ठीक है, उन्हें तो बाणों वाले चरपाई पर सुलो, खुद फोम वाले गद्दे पे लेट, लेकिन ये भूल जा कि अल्लाह तुझे कब्र में आराम देंगे, ये भूल जा कयामत के दिन तेरी तरफ से मुस्कुरा के देखेंगे। ना मेरे वीरा, सारी जिंदगी माँ बाप बच्चों को पालते हैं, जब बच्चा कमाने लग जाता है तो माँ बाप कितने साल खाएंगे, 2 साल खाएंगे, 3 साल खाएंगे, अल्लाह की कसम इनकी रोटियों का जो तूने खाई हिसाब देना पड़ेगा, इसके दूध की धारे जो तूने पी, हाय अल्लाह अकबर। मेरे अजीज, बकरी का दूध, गाय का, ऊंट का, भैंस का दूध, भेड़ का मिल जाएगा, लेकिन माँ के बाबरकत दूध की धारे सारी दुनिया बेच दे, अल्लाह की कसम ये कतरा बाबरकत वाला नहीं मिलेगा। तुझे क्या पता, आज कहते साढ़े माँ प्या साढ़े लिखी ताकी, जा अपनी माँ के पेट से कपड़ा हटा के देख, ये 20-20 टांके लगे हुए हैं तेरे लिए, उसने पेट भी अपना फड़वा दिया। अल्लाह अकबर। आज औरत कहती है तू मेरे लिए किता कुछ नहीं, जा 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 उससे पूछ को देख। अल्लाह अकबर। जिन हाथों पे मेहंदी लगा के आई थी वो हाथों के अंदर खुरदरापन तेरे ही घर के बर्तन मांज मांज के हुआ। आज बंदा कहता है अल्लाह का शुक्र है मैंने हर एक का कदा किया। जाहिद महमूद, अल्लाह का शुक्र मान, तेरे घर में अल्लाह ने ऐसी बबरकत औरत दे दी जिसकी कोख से अब्दुल बासित आया, अल्लाह ने इसके सीने को कुरान का संदूक बनाया। कहते हर मर्द के पीछे एक औरत की कामयाबी के पीछे औरत का हाथ है। अल्लाह अकबर। पता नहीं इसकी माँ ने दूध पिलाते हुए, इसकी दादी ने गोद में उठाते हुए, पता नहीं मुस्कुरा के खुदा को दिखा दिया होगा या रो के अल्लाह को इसकी खैर के लिए ये गोदी में उछाल उछाल के कहा होगा अल्लाह दी खैर करी, अल्लाह ने बड़ा आदमी बनावी, इससे बड़ी क्या बड़ा आदमी होगा। अल्लाह ने कुरान की दौलत ही सीने के अंदर उतार दी, यकीन जानो। और मेरे प्यारो, अगर तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे घर में है, कदर करो, कदर करो, बहन भाइयों के रिश्तों की कदर करो, रिश्तेदारों की कदर करो। हमारे यहाँ रवाज है अगर कोई इलाके के अंदर बड़ा फौत हो जाए मौलवी साहब, तो दुआ से पहले 4-5 पगड़ियां लेके आते हैं, कहते हैं बड़े बेटे के सर पे दस्तार कर दो जी, इसके सर पे पगड़ी बांध दो। मुझे तो बाबा जी बहुत डर लगता है, मैं तो कहता हूँ माजरत ये काम आप करो, मुझे तुम इस सादत से महरूम रखो। मियाँ साहब क्यों, मैंने कहा पगड़ी क्यों बांध रहे हो, कह लगे खानदान का बड़ा है, घर का बड़ा है, हाय कईयों के बाप के मरने के बाद बड़े पगड़ी बनवाते थे, यहाँ तो मेरे अजीज और जाहिद के बड़े ही दुनिया से चले गए, पता नहीं क्यों मारा, क्यों मारा या किसने मारा। लेकिन अल्लाह अकबर, जिन माओं के पुतों के जनाजे बुढ़ापे में जवानों के सामने हो, उन माँ के अंदर रही क्या जाता है, उन बापों का रही क्या जाता है, उन बहनों के तो गोटे के सारे धागे उतर जाते हैं। जब वीर का जनाजा घर के दरवाजे से, अल्लाह उस भाई की भी मगफरत फरमाए, अल्लाह उसके दर्जात बुलंद फरमाए। लेकिन मेरे प्यारो, मैं रस कर रहा हूँ पगड़ी बंधवाने के लिए लाते हो, मैंने कहा क्यों पगड़ी बंधवाते हो, क्या आज के बाद इस घर का लेने देने का, खाने पीने का, उठने बैठने का अब यही सरबरा है। मैंने कहा ये काम मैं नहीं करता, इनसे करवा, बल्कि आप भी ना किया करो, तुम ही करो। कहा मौलवी साहब इसके अंदर कबाहत क्या है, इसके अंदर बुराई क्या है। मैंने कहा मुझे 2 मिनट इस बेटे से बात करने दो जो बाप की जगह संभाल रहा है। कहा क्या बात करोगे। मैंने कहा बेटे जब बाप की आखिरी सांसें चल रही थी मुझे उस वक्त तू नजर ना आया, गुसल देते हुए तू नजर ना आया, कफन पहनाते हुए तू नजर ना आया, कब्र में उतारते हुए तू नजर ना आया। अल्लाहुम्मा इग़फिर ली हय्यिना व मय्यितिना पढ़ते हुए तू नजर ना आया, बाप की कब्र पर सूरह बकरा का रुकू पढ़ते तू नजर ना आया। अब पगड़ी बनवाने के लिए आ गया, तेरी जरूरत यहाँ नहीं थी, तेरी जरूरत कब्रिस्तान में थी। बाप कब्र में उतरता 2 घंटे जितनी देर में ऊंट ज़िबा होता है। मेरे नबी ने फरमाया माँ बाप मरे औलाद को चाहिए जितनी देर में ऊंट ज़िबा हो खाल उतार कर बोटियां करके तकसीम तकरीबन 2 घंटे लगते हैं। फरमाया औलाद को चाहिए सब वसेब चला जाए, माँ बाप की कब्र के ऊपर औलाद इतनी देर 2 घंटे बैठे और जो कुछ उसे आता है
अल्लाह को पढ़ पढ़ के रो रो के सुनाती रहे, कुरान पढ़े, सूरह इखलास पढ़े, सुभान अल्लाह पढ़े। बाप भी कहता है पुत्रो फरिश्ते खड़े हैं सोटे लेके, खुदा के वास्ते मुझे छोड़ के ना जाना, इतना खुदा को रो के दिखाओ कि कब्र के अंदर तुम्हारे बाप पर खुदा को रहम आ जाए। लेकिन हाय मैं क्या करूं, मुझे पगड़ियों बंधवाने वाले नजर आए, बाप के लिए हाथ उठाकर मगफरत की दुआ करने वाला नजर ही कोई नहीं आता है। मेरे प्यारो बस मैं आपसे यही अर्ज करना था, अल्लाह जानते हैं मेरी हिम्मत कोई नहीं, मैं आप हजरात के सामने कुछ अर्ज करूं, ये हाथ जोड़ता हूं जाहिद महमूद पर, अल्लाह ने बड़ा फजल फरमाया मेरे भाई पर, अल्लाह ने से बड़ी अक्ल अता फरमाई कि इसने अपने घर के अंदर कुरान का बूटा लगा लिया। मेरे अजीजों ये सआदत हंसने से भी नहीं मिलती, ये सआदत पैसे से नहीं मिलती, ये सआदत अल्लाह को रो के दिखाने से मिलती है। जाओ जाओ आज हालात बहुत अबतर है, खुदा की कसम हंसी आए तब भी ना हंसो, अल्लाह को इतना रो के दिखाओ जैसे बच्चे के रोने पर माँ को तरस आता है, बंदे के रोने पर अल्लाह को तरस आता है। अल्लाह अकबर, आपने अपने साहबी से फरमाया था मैं तुझे जन्नत में जाने का रास्ता ना बताऊँ, मुआज का या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया पांच वक्त की नमाज पढ़ना, रमजान के रोजे रखना, ज़कात अदा करना, और ऐ मेरा मुआज याद रख सदका किसी के साथ सुलह रहमी, किसी के साथ प्यार करना, किसी के साथ सदका का मामला करना तो इस अंदाज में देना तेरी उंगलियों को भी पता ना लगे कि किसकी झोली में जा रहा है, और लेने वाले को पता ना लगे और देने वाले को भी पता ना लगे किसको दे रहा है, बस उसको पता लगे जिसकी मोहब्बत में दे रहा है। ये जन्नत के जाने का रास्ता, फरमाया तुझे और रास्ता ना बताऊं जन्नत के करीब करने का, कजी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया ऐ मुआज़ जब रात को अल्लाह के बंदे बिस्तरों की नजर हो जाया करे, उस वक्त अंधेरे में मुसल्ला बिछा कर थोड़ी देर अल्लाह के आगे खड़े होकर अल्लाह को रो के दिखा दिया कर, बस थोड़ी देर अल्लाह को रो के दिखा दिया कर। ऐ मुआज़ जो मैंने तुझे बात रास्ता बतला दिया इस पर अमल किया जाएगा, अल्लाह की इज्जत की कसम कयामत के दिन जन्नत के आठों दरवाजों से तेरा इस्तकबाल किया जाएगा। हमारा काम है रातों को रोना याद दिलबर में, हमारी नींद है महवे ख्याले यार हो जाना, घर की लाइट भी बंद हो, जीरो वाला बल्ब भी बंद हो, ना बीवी को खबर ना बच्चों को खबर, जब देख ले अब मेरे कंतल का कपड़ा भी मेरा दुश्मन हो गया, तो जो मुसल्ला तूने अपनी अलमारी में कबट में पेटी में तेरी घरवाली ने छुपा रखा है उस मुसल्ले को निकाल और बिछा कर उस पर अल्लाह को बैठ के रो के दिखा दे, जैसे बच्चा अंधेरे में रोए माँ को नजर आ जाता है, बंदा अंधेरे में रोए अल्लाह की रहमत को नजर आ जाता है। मेरे प्यारो रोने से काम बनेगा, जितना अल्लाह को रो के दिखाएंगे, हंस के तो डिठाई करके नाराजगी हो गई, रहमत आने को तैयार नहीं उसकी जमीन पर, रो के दिखाएंगे। खुदा पाक की कसम अल्लाह की एक बंदी जिसका नाम हाजरा था, उसने अल्लाह को रो के दिखाया, अल्लाह ने नन्हे से बच्चे की एड़ी से अल्लाह ने जमीन को फड़वा दिया। अगर माँ बच्चों के हक में रो के दिखाए अल्लाह जमीन को फाड़ देता है, अगर बच्चों से तंग आके माँ रो के दिखाए अल्लाह का अर्श हिलने लग जाता है। बस मेरे प्यारों ये मेरी गुफ्तगु आप हजरात के सामने थी, जो दर्दमंदाना अंदाज में फकीर आपको दे के गया। चिड़ियों का हक है, जानवरों का हक है, गली में भौंकने वाले कुत्तों का हक है, अल्लाहु अकबर, हमें अल्लाह ने दिया, पता नहीं हमारी रोजी में किस किस का हक है। सुबह सुबह मेरे प्यारो ये चिड़ियां हमारे दरवाजों पर हमारी दीवारों पर चू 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 करती रहती हैं और कहती है अल्लाह के बंदे उठ जा हमें भूख लगी है, अल्लाह के बंदे उठ पानी रख दे हमें प्यास लगी है, हम कल की घोंसलों में गई अब आई हैं, हमें तेरा दरवाजा नजर आया, दरवाजे पे लिखा था हाजा मिन फजली रब्बी, अल्लाह अकबर अल्लाह का फजल तो कहीं नजर नहीं आ रहा, उठ जा अपनी घर वाली से कह दो रोटी पका, एक रोटी का टुकड़ा लेके चूरा चूरा करके हमारे पे डाल, बच्चे खाएंगे कहेंगे ऐ पकाया तनु कोई और चीज नजर नहीं आंदी सी, गिला करके जाएंगे हम चिड़िया दाना चुग के जाएंगी, जब तक हमारे हवा में पर हिलते रहेंगे तेरे दरवाजे पर अल्लाह की रहमतों की बरसात होती रहेगी। ये काम जो करने के थे हमने करने छोड़ दिए, ओ मेरे भाइयों कहां चले गए वो हमारे घरों में पानी के मटके, कहां चले गए वो गलियों में पानी के कूलर, कहां चले गए वो हमारी छतों के ऊपर पानी के प्याले, अल्लाह की
शाह साहब, अल्लाह की जब नाराजगी बढ़ती थी परिंदे पानी का घूंट पी के आसमान की तरफ देखते थे, अल्लाह की कसम इनके कलेजे ठंडे होते थे, अल्लाह का गुस्सा ठंडा हो जाता था। अब जो जिन हाथों से परिंदों की चूचों में दाना जाया करता था, वो हाथ माँ बाप के गिरे बाल पे पकड़ने हैं, बताओ अल्लाह को गुस्सा आया ना है। बस मेरे भाइयों, पांच वक्त की नमाज का एहतमाम कीजिए और अपने रब को राजी करने की कोशिश कीजिए। हर बंदा बंदा कसे राजी और उसे राजी करने का उसे मसला हल आता है। अल्लाह को राजी करना बड़ा ऐसा बड़ा आसान है। मूसा अलैह सलाम अल्लाह से अर्ज करने लगे, ए अल्लाह जब नेक बंदा तुझे अल्लाह कहता है, फरमाते मैं कहता हूँ जी मेरा बंदा, और जब गुनाहगार कहते अल्लाह, अल्लाह फरमाते मैं तीन मरतबा कहता हूँ बोल जी मेरा बंदा, बोल जी मेरा बंदा, बोल जी मेरा बंदा। और मेरे अजीजो, अगर हम गुनाहगार नहीं तो नेकोकार भी कोई नहीं। ठीक है, किसी ना किसी दर्जे में नेकी को पहचानते हैं। रमजान आ रहा है, इसे रुला के ना भेजना, इसे राजी करके भेजना। और मेरे प्यारो, रिजक का मालिक अल्लाह जो 17,999 मखलूकात को दे सकता है, एक इंसान को दो रोटियां भी दे सकता है। कोशिश करना अल्लाह को रोजे की हालत और दिखाना, अल्लाह को कुरान सुनाना, कुरान सुनना, और 10 दिन अल्लाह के मेहमान बन के बैठ जाना, अल्लाह के मेहमान बन के बैठ जाना। मैंने जब कराची में हजरत वाला की मख्तर साहब नव्वरल्लाहु मरकदहु की सोबत में तकाफ किया, फरमाने लगे जो कपड़ा पहन के बैठो वही कपड़ा पहन के उठना, बिला जरूरत कपड़ा ना बदलना, बिला जरूरत नहाना नहीं, बिला जरूरत ये नहीं कि ख्वाहिशें पूरी करना, देखना अल्लाह की मदद कैसे आएगी। जब 7-8 दिन एतकाफ को गुजरे, कॉलर मेरा बिल्कुल मेल कुचैला हो गया, यहाँ से दामन मेरा घिस गया। मैंने अल्लाह वाले से रस की, मैंने कहा अल्लाह वाले, वहाँ जो अल्लाह वाले थे, मैंने कहा हज़रत दामन फट गया, घर से कपड़े मंगवा लूँ। कहा ना फकीरा, 2 दिन रह गए हैं, रात को जब अल्लाह की मखलूक सो जाए, मस्जिद की बत्तियाँ बंद हों, ये फटा हुआ दामन अल्लाह को रो के दिखा देना, देख अल्लाह को तेरे पे तरस आ जाएगा। फकीर मेरे अजीजों दरवाजे पर आता है, ना उसे कपड़ों का होश, ना जूतों का होश, ना गर्मी का। जब वो सदा लगाता है, एसी रूम वाला भी उठ के बाहर आ जाता है। मेरे अजीजों, हम मलक बाद में, अवान बाद में, चौधरी बाद में, अल्लाह ने हमें जो लकब दिया, कितना शानों वाला दिया। हम अल्लाह के महबूब बंदे, प्यारे बंदे, प्यारे नबी की उम्मत ही है। उसने पता है मैं क्या कहा, या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, तुम मलक हो अपने घर में, सैयद हो अपने घर में, पठान हो अपने घर में, तुम मेरे दर पर आना, फकीर बन के आना, रईस बन के ना आना। या तो फकीरों का कशकोल भरा जाता है, बड़े बड़े रईस आए हमने गर्दर के सरिये मरोड़ के रख दिए, चल जा, ना पैसा दिखाना, ना माल दिखाना। यौम ला युल्फ़ु मालु वला बुनूना इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिल सलीम, ना मैं चेहरे की खूबसूरती देखता हूँ, ना मैं तेरा माल ना औलाद देखता हूँ, मैं तो जान के देखता हूँ कि दिल के अंदर क्या लेके आया है। मेरे अजीजों, दुनिया की कैसे दिल को खाली करो और अल्लाह की मोहब्बत कैसे कैद खाना बना लो। दिल अल्लाह के नाम कर दो, वो अपनी रहमतें हमारे नाम करने को तैयार है। सारा मजमा अपने गुनाहों पर माफी मांगे और जुबान हाल से 3 मरतबा के, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा। ये जुमले अगर खुदा की कसम उसे पसंद आ गए तो वारे न्यारे बेड़े पार हो जाएंगे। नियत करो रोजाना अल्लाह से 5 वक्त मुलाकात करेंगे, करो नीत इंशाअल्लाह। नियत करो इंशाअल्लाह कि अपनी सहरी अफतारी में गुराबा मसाकीन, हाँ मेरी बहनें क्यों ना हो, मेरी बेटियाँ क्यों ना हो, मेरे दामाद क्यों ना हो, मेरे बहनों ही क्यों ना हो, मैं अपने खजूरों में, अपनी चाट में, अपने शरबत में हर एक गरीब मिस्कीन को याद रखूँगा, कहो इंशाअल्लाह। अपनी ईद के कपड़ों में हर एक को याद रखूंगा, अल्लाह हयाती हो, ज़िंदगी के अंदर बरकत अता फरमाए, माल जान में अल्लाह बरकत अता फरमाए। अब कोशिश करूंगा जाहिद महमूद मेरी बात एक पल्ले बांध ले, जिस लाइन पर इसे लगाया, गाड़ी का स्टॉप ना कराना, इस गाड़ी को चलते रहना, चलाते रहना,
ये आलिम भी बन जाए, आशिक भी बन जाए, खत्म नबूवत का चौकीदार बना देना, सहाबा का गुलाम बना देना, अल्लाह के दीन का पासबान बना देना। पता है तेरे मेरी अल्लाह ने आपको मुझे क्या दुआ सिखलाई, मेरे हबीबी ने कहे कोई मकान मांगता कोई दुकान मांगता, जब अपने बच्चों के लिए हाथ उठाया करो तो कहा करो रब्बाना हबलना मिन अजवाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। अल्लाह मेरी नस्ल को, मेरी अकल को, मेरी आंखों की ठंडक बना दे और दुनिया का इमाम बना दे। अब्दुल बासित के लिए और किस हर एक के अब्दुल बासित के लिए मैं झोली फैला के कहता हूँ अल्लाह इसे काबे का इमाम बना देना, मस्जिद नबी में हुजूर की मस्जिद का इमाम बना देना, अल्लाह इसे मुत्तकी इंसान बना देना। अल्लाह अल्लाह अपनी मोहब्बत की, अल्लाह अपनी मोहब्बत के नूर के चश्मे इस खानदान से जारी करवा देना। खुदा की कसम ये एक फर्द तैयार नहीं हुआ बल्कि एक मदरसा तैयार हो गया है। अल्लाह सब की अकलों में नस्लों में अल्लाह दीन जिंदा फरमाए। फिर एक मरतबा कह दो या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन बिजाहिल नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दो मिनट के लिए मुख्तसर सी हाजिरी। हाफिज़ रियासत अली फारूकी साहब हैं, ये दो तीन अशार नात के पढ़ेंगे। आप हजरात से दुआओं के और ख़िदमत के मुतमन्नी हैं कि देखो भाई इस वक्त महंगाई हर एक के साथ है, तो ये हजरात भी खादमीन की तरह हमारे साथ खिदमत करते हैं और अल्लाह इनका गुजर बसर भी हुजूर की सना खानी पे करता है। अल्लाह आपको जजाय खैर अता फरमाए। आमीन आमीन वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।